भारतीय परंपरा है कि कोई भी कार्य शुरू करने से पहले ज्योति प्रज्वलित की जाती है, ज्योति को जलाया जाता है। तो देखिए ज्योति प्रज्वलित जो की जा रही है, तो उसके बारे में आपको दिखा रहा हूँ जहाँ पर कि कैसे हिंदू संस्कृति में, हिंदू समाज में, भारतीय संस्कृति में ज्योति प्रज्वलित की जाती है, ज्योति जलाई जाती है। शांतमय वातावरण है और ये जो श्लोक चल रहा है इस समय संस्कृत में, उससे आवाज जो वातावरण है शुद्ध हो रहा है। जो संस्कृत श्लोक की तरंगे हैं जो हमारे मन को इस समय शांतिमय कर रही हैं। सुख संपदा के लिए, देश की तरक्की के लिए, समाज के उत्थान के लिए ये सब किया जाता है। ज्योति नमोस्तुते, ज्योति प्रदीप्ताय, ब्रह्म ज्योति नमोस्तुते, ब्रह्म ज्योति प्रदीप्ताय, गुरु ज्योति नमो